Identify and discuss the factors that are responsible for diversity of natural vegetation in India. Assess the significance of wildlife sanctuaries in rainforest regions of India. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया है ये आपसे पूछ रहा है कि आपको डिस्कस करना है वो सभी फैक्टर्स जो रिस्पॉन्सिबल है फॉर द डाइवर्सिटी ऑफ नेचुरल वेजिटेशन इन इंडिया। नेचुरल वेजिटेशन में इतने ज़्यादा डाइवर्सिटी हमें क्यों देखने को मिल रहा है इंडिया में, एंड यहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का सिग्निफिकेंस है रेन फॉरेस्ट रीजन्स में इंडिया के, वो एसेस कीजिए एंड ये आंसर आपको 250 वर्ड्स में लिखना है। हाय, माय नेम इज़ अश्मिता एंड आज के इस वीडियो में हमने ये क्वेश्चन लिया है फ्रॉम द सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन जनरल स्टडीज़ पेपर 1। तो ये क्वेश्चन आया था इस साल में, तो रीसेंट क्वेश्चन पेपर से हैं ये क्वेश्चन एंड आपको 250 वर्ड्स में इसका आंसर देना है। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो ये जो डाइवर्सिटी है ऑफ नेचुरल वेजिटेशन इन इंडिया, इट इज़ डेफिनेटली इन्फ्लुएंस्ड बाय अ वैरायटी ऑफ फैक्टर्स, जैसे कि बहुत सारे इकोसिस्टम्स ग्रो किए हैं हमारे सब कॉन्टिनेंट में। तो इसके लिए बहुत सारे फैक्टर्स को एक साथ काम करना पड़ता है। तो क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं? नंबर 1 होता है क्लाइमेट। क्लाइमेट, इंडिया का जो क्लाइमेट है ना, ये बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का क्लाइमेट है। मतलब इंडिया एक्सपीरियंस करते हैं बहुत सारे डाइवर्स क्लाइमेटिक कंडीशंस, जैसे कि ट्रॉपिकल climatic conditions in the south to the alpine in the Himalayan regions। तो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे आपको क्लाइमेट देखने को मिल रहा है एंड ये सभी क्लाइमेट डिफरेंटली इन्फ्लुएंस करते हैं टाइप्स ऑफ वेजिटेशन को, सच एज ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट्स मिलेगा यहाँ पे, डेसिडुअस फॉरेस्ट्स हैं, एल्पाइन मेडोज हैं। तो बहुत सारे टाइप्स ऑफ वेजिटेशंस को इसको लाइक कवर करते हैं, इम्पैक्ट करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं क्लाइमेट। नेक्स्ट है टोपोग्राफी। बहुत डिफरेंट डिफरेंट टोपोग्राफिक फीचर्स हैं इंडिया में, जैसे कि प्लेन्स हैं, माउंटेन्स हैं, देन प्लेटोज हैं, कोस्टल एरियाज हैं, डेजर्ट्स हैं। तो ये सभी चीज़ें कंट्रीब्यूट करता है टू द फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट वेजिटेशन जोन्स। जैसे कि वेस्टर्न घाट्स में और ईस्टर्न घाट्स में दीज आर कैरेक्टराइज बाय डिस्टिंक्ट वेजिटेशन ड्यू टू देयर टोपोग्राफिकल वेरिएशंस। क्योंकि ये दोनों ही पार्ट्स घाट्स हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि इस साइड का वेजिटेशन और इस साइड का वेजिटेशन सेम होगा, नहीं, दोनों का क्लाइमेटिक कंडीशंस बिल्कुल अलग है, इसलिए वेजिटेशन भी अलग ही है। ठीक है। नेक्स्ट है सॉइल टाइप्स। डिफरेंट सॉइल टाइप्स, जैसे कि एलुवियल सॉइल है, रेड सॉइल है, लैटेराइट सॉइल है, ये सभी डिफरेंट डिफरेंट सॉइल्स ना इम्पैक्ट करते हैं कि कौन से वेजिटेशन कहाँ पे ग्रो होगा, अबंडेंस में सफिशिएंटली ग्रो होगा एक रीजन में। नेक्स्ट है मॉनसून विंड्स। सीजनल मॉनसून विंड्स हैवी रेनफॉल लाते हैं हर एक रीजन में। तो यस, दिस विल डेफिनेटली सपोर्ट द ग्रोथ ऑफ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट्स एंड डेसिडुअस फॉरेस्ट्स। फिर आते हैं बायोटिक इंटरैक्शंस। तो interactions between the various plants and animal species also contributes to the diversity of natural vegetation। different species एक साथ coexist करते हैं and they adapt also to the ecological niches, the specific ecological niches। ठीक है। तो यहाँ पे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का क्या इम्पोर्टेंस है इन द रेन फॉरेस्ट रीजन्स ऑफ इंडिया? बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन एक हो सकता है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है इन द रेन फॉरेस्ट एरियाज, जैसे कि वेस्टर्न घाट्स हैं या फिर नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में अगर देखेंगे, तो ये बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है इन कंजर्विंग द रिच बायोडाइवर्सिटी, प्रोटेक्टिंग बहुत protecting numerous plants and animal species, especially the like endangered ones we can say। फिर ये जो rainforest regions हैं, it also has habitat protection, like sanctuaries जो है ये एक protected habitat provide करते हैं for diverse flora and fauna, मतलब कि diverse plants and animals। ठीक है, जिससे क्या होता है, इकोसिस्टम का प्रिजर्वेशन होता है, दैट माइट बी वल्नरेबल टू हैबिटेट डिस्ट्रक्शन एंड फ्रैगमेंटेशन। रिसर्च एंड एजुकेशन के लिए सर्व करता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज as a good laboratory, living laboratories for researchers and educators, जिससे और भी यूनिक वे में आप स्टडी कर सकते हैं इकोसिस्टम्स को एंड द स्पीशीज that are thriving over here, that are multiplying over here, that are growing over here। So this knowledge is vital for biodiversity conservation efforts।
नेक्स्ट है टूरिज्म एंड रिक्रिएशन के लिए वेल मैनेज्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बहुत ज़्यादा टूरिस्ट्स को अट्रैक्ट करते हैं और रिक्रिएशनल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करते हैं टू द विजिटर्स जिस प्लस इसके साथ साथ अवेयरनेस भी प्रमोट करते हैं रेवेन्यू भी जनरेट करते हैं फ्रॉम द कंजर्वेशन इनिशिएटिव्स लाइक फॉर द कंजर्वेशन इनिशिएटिव्स तो यस दिस these places wildlife sanctuaries they create ground for the tourists to have recreation opportunities. तो ये हम कह सकते हैं कि ये जो डाइवर्सिटी है नेचुरल वेजिटेशन का इन इंडिया इट्स अ रिजल्ट ऑफ द इंटरप्ले ऑफ द क्लाइमेट टोपोग्राफी सॉइल टाइप्स बायोटिक इंटरेक्शंस तो सभी मिला के हम कह सकते हैं कि ये जो डिफरेंट वेजिटेशन कवर है ये हमें देखने को मिल रहा है प्लस वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो रेन फॉरेस्ट रीजन्स में है ये बहुत ही क्रिटिकल है फॉर कंजर्विंग दिस डाइवर्सिटी plus offering protection to all the unique ecosystems and also helping in research purposes, education purposes and sustainable tourism. तो यस आज के वीडियो के लिए बस इतना ही डिस्कशन अगर आपको ऐसे इंटरेक्टिव सेशंस चाहिए देन आप हमारे क्लासेस में ज्वाइन कर सकते हैं चाहे कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो चाहे कोई भी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन आप कर रहे हो उसके लिए हमारे यहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल्स लाइव लेक्चर्स रिकॉर्डेड लेक्चर्स पोर्टल एक्सेस डार्क क्लियरिंग सेशंस मॉक टेस्ट फैसिलिटीज़ ये सभी का फैसिलिटीज़ मिलेगा आपको तो अगर आपको और भी डिटेल्स जानना है रिगार्डिंग आवर क्लासेस देन आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बार विजिट कर सकते हैं वेबसाइट लिंक व्हाट्सएप डिटेल्स कॉलिंग नंबर सभी दिया गया है आप हमें कॉल कीजिए एंड अगर आपके मन में कोई भी फर्दर क्वेरीज है तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में भी पोस्ट कर सकते हैं थैंक यू फॉर बीइंग विथ मी मिलते हैं अगले वीडियोस में